बहरहाल चलो आवाम थोड़ी जी तकलीफ बर्दाश्त करनी है भाई। बहरहाल आवाम ना फायदा कितने ने इधर तुम सूरत हाल तकड़े हो भाई मुकम्मल टेप ला के और ब्लॉक वगैरह अज अलहमदुलिल्लाह तुम शेयर कर सा कि इस टाइम लेटेस्ट की अपडेट है कमने वाले दो पार्टीशना बनाने पे सेंटर में पट्टा लाए ने इधर तुम्हें नज़र आना पाया। और अस्सलामुअलैकुम अस्सलाम वालेकुम, मैं अमर अत से अपना यूट्यूब चैनल अमर वकास ऑफिशियल तकड़ अगे उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो। अल्लाह की मैं दुआ है कि अल्लाह ताला सगेर खुश नसीब फरमान, अल्लाह ताला सही दो जाना कामयाबियाँ अता फरमान। एक और खूबसूरत जी वीडियो लैके सारे भैन भरावां दी खिदमत विच हाज़र आ। जैसा कि थंबनेल और टाइटल तक असें पता चल गया सी कि अज ने मेरी वीडियो किस टॉपिक ने रिलेटेड है और इस टाइम मैं किस एरिया मौजूद हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम मौजूद हाँ मैं सेक्टर F3 एरिए विच और स्पेशल अपडेट शेयर करने वास्ते आज ने वीडियो बना लगा कि जैसा कि तुझे पता है कि मैं कुछ दिन पहला एक रोड ने वाले वीडियो बनाई सी और बहुत बहुत शुक्रिया सारे भैन भरावां दा तुसां कीमती टाइम करने और वीडियो तकने और काफ़ी पसंद भी की और व्हाट्सएप पर अगैन मैसेज किए इसने कि मज़ीद अपडेट भी शेयर करो कि काम शुरू हो गया या को नहीं होया। उस दिन जी मैं वीडियो बनाई सी उस विच तैयारी हो गई सी कम नहीं पर काम शुरू नहीं सी होया। तो अज मैं फिर अगैन इस एरिए च आए हाँ और अज अलहमदुलिल्लाह तुसां शेयर कर सा कि इस टाइम लेटेस्ट की अपडेट है कमने वाले नाल काम शुरू हो गया या नहीं होया। वीडियो शुरू करने पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर अज तक मेरे चैनल की सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल की सब्सक्राइब कर छोड़ो, ना जो बैल आइकन है वो भी प्रेस कर छोड़ो। जिन्होंने भैन भरा ऑलरेडी मेरे चैनल की सब्सक्राइब किए हैं उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया। इस टाइम मौजूद हाँ मैं रोड पर और इधर सामने संगी जी गड्डियां नहीं लैन नज़र आवनियां पई और यह रास्ता बंद किए ने इधर तुम सूरत हाल तकड़े हो पे मुकम्मल टेप ला के और ब्लॉक वगैरह रख के रास्ता बंद किए ने। रोड का काम अलहमदुलिल्लाह शुरू हो चुका है जैसा कि तुम वीडियो तकड़ भी लगे हो। इधर सामने वर्क होना पाया, इधर काम नहीं सूरत हाल तुम तकने पे मजीद अगे चलने काम नहीं के क्वालिटी है के सूरत हाल है वो भी सारा वीडियो शेयर करने। इस टाइम फर्स्ट अपडेट ये है कि जो यू टर्न है इस यू टर्न को रास्ता बंद किए ने और ट्रैफिक जितनी है आवनी पई खालकाबाद वालू जातला काकड़ा टाउन की साइड तो वो मुकम्मल ट्रैफिक जी है वो फिलहाल यह जी रोड सी वन वे रोड इसी टू वे कन्वर्ट किया ने और सारी इधर संग ट्रैफिक नज़र आवनी है भाई। बहरहाल चलो आवाम थोड़ी जी तकलीफ बर्दाश्त करनी है भाई। बहरहाल आवाम ना फ़ायदा है कि रोड बन जाइए अल्हम्दुलिल्लाह उस तो बाद आवाम वास्ते बेहतरी हो जाएगी। जैसा कि तुम तकड़े हो भाई इधर काम स्टार्ट होया अट सी जो पहला रोड खराब हुई सी रोड गिरी सी बारिशों की वजह तो इधर तुम तकने हो पे अट बनाया इसने अगैन तो उम्मीद है कि इस टाइम काफ़ी मजबूत अट बने हैं। तू बार बार रोड जी है वो बह जानी सी उसकी मेन वजह पहला भी मैं दसी है वीडियो तुसां एक दफ़ा फिर शेयर कर छोड़ा कि इस रोड की जी दाएं तरफ की नाली सी वो नाली नहीं सी जिसकी वजह तो जितना सेक्टर F3 ने एरिया ना पानी आना सी या कोई बारिशी पानी सी वो सारा इस रोड ने अंदर जाना सी इस एरिए में जाना सी। मजीद जरा अट इतों बार बार गिर जाना सी और रोड उसने खराब हो जानी सी तबाह हो जानी सी। अलहमदुलिल्लाह सब तो पहला इन्ना अट बनाया है काफ़ी मजबूत अट है। उस तो बाद फिर इधर तुसां तकिया भरती वगैरह पाई ने बजरी वगैरह ये ट्रैफिक ने काबल बना छड़ी इसने। मजीद इधर तक डडियाल टाइम वाली गड्डी आ रही है माशाल्लाह जी, बस कोस्टर आ रही है। ट्रैफिक नहीं सूरत हाल तकने पे इधर जनाब आ गए इधर भाई नहीं आ रहे जी आने नसान भी कैमरा मारो। इधर जी सामने तकने पे बाकायदा कंक्रीट जो शुरू हो गया और ट्रैक्टर ने मदद ट्राली मदद उधर बजरी वगैरह लैके आने पे सामने टीए लाए ने उधर भी चलता उधर भी शेयर करता वीडियो दो पार्टीशना बनाने पे सेंटर में पट्टा लाए ने इधर तुम्हें नज़र आना पाया। और अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम रोड का काम जरा वो स्टार्ट हो चुका है जैसा कि वीडियो तुम तक लगे हो। काम नहीं सूरत हाल है इधर तुम तकने पे जी अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ है स्पेशली मीरपनी आवाम वास्ते और
उन्होंने लोगों वास्ते भी है जोड़े लोग मीरपुर शहर की तरफ आवने अपने काम काज वास्ते कि अल्हम्दुलिल्लाह रोड का काम शुरू हो गया और बाकायदा तुसी तकने हो पे इस टाइम वीडियो के अंदर यह कोई सूरत हाल है। ये दो पार्टीशन बनाएंगे, पहला इस साइड का, उस तो बाद इंशाल्लाह परली साइड ना काम शुरू होगा। तो नज़र में ये आ रहा है कि इतने प्लंथ वगैरह पाएंगे, क्योंकि उसकी वहन वजह यह है कि इसने पर शायद लुक ना पा, क्योंकि ये ऐसी जगह है बार बार इस एरिए को इस जगह तो रोड ख़राब हो जानी है। तो खाली बजरी नहीं, अगर रोड बनेगी तो वो काफ़ी मजबूत होएगी। और मैं नज़र आना पे मसाला भी काफ़ी ज़्यादा पान अगे, तकरीबन इस टाइम 7 तो 8 इंच बजरी पान अगे। उम्मीद है कि इंशाल्लाह हुण जिहड़ा काम होना गया है, काम बहुत ही अच्छा होना गया। मजीद अगे चलने उस साइड का तकने उधर क्या सूरत हाल है। रोड नहीं इस टाइम तुम सूरत हाल तकने पे ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हैगी इस एरिया विच। और यह विचकार बनाई ने जी जगह इधर सही नज़र आनी है भाई। मजीद तकने पे जी बजरी रेत आवन लगी है और बाकायदा मशीनरी है मौजूद है। इधर सूरत हाल तकने पे जी पीछे ट्राली लगी हुई है और ट्रैक्टर रिवर्स जाना है, माल उससे सट के आना है, क्योंकि अगर रेहड़ियाँ ना लगे रहो तो फिर काम जरा वो लंबा हो जाना। इतों रेहड़ी लैके उत्थे जानी काफ़ी तकलीफ दे और काफ़ी टाइम वाला काम है। ट्रैक्टर की मदद से जाने ना और जल्दी काम मुका के आ जाने। यह कोई सूरत हाल है इधर काम नहीं, मशीनरी लगी सही नज़र आनी है भाई। असाने भरा भी लगे हैं काम करें जी। इधर तो सूरत हाल नज़र आने की है जी माशाल्लाह। सेक्टर F3 कोटली रोड ना काम शुरू हो चुका बाकायदा और इस टाइम की वीडियो तकन भी लगी है। परली साइड का जी बेशुमार बजरी सीमेंट और काफ़ी चीज़ा अवेलेबल है। इधर तकने पे रेत पई है, मुकम्मल स्टॉक है। इधर सीमेंट और बजरी और इधर मशीन लगी है जी काम करनी है भाई। इस टाइम सूरत हाल तुम तकन लगे हो जी सेक्टर F3। इधर तकने हो भाई जी है कोई सूरत हाल है, मटीरियल सही नज़र आना पाया और अल्हम्दुलिल्लाह रोड ना काम शुरू हो चुका है। इधर साहब भी मेरे नाल आए न। इधर हो जी, हाँ जी साहब कैसा लगा? बड़ा अरसा ये रोड तबाह रही है, आवाम बड़ी दलील हुई है। पिछली दफ़ा मैं जी वीडियो बनाई सी उस वेले भी एक भाई लांघे गए 4 साल रोड नहीं बननी, तो अज अल्हम्दुलिल्लाह काम शुरू हो गया। क्या आने उस हवाले नाल जी माशाल्लाह आवाम वास्ते सहूलत हो गई है। थोड़े हूँ कुछ दिन का मुश्किलात ना सामना करना वैसी, जिस तरह हूँ ट्रैफिक जी है बहुत हो गई है इतने, तो इस बाद लेकिन जी रोड है बिल्कुल ठीक हो जाती है, आवाम वास्ते सहूलत है। ऐसी जी अज नहीं मेरी वीडियो ऐसी मेरी अज नहीं अपडेट जी मैं सारा शेयर की है रोड ने वाले नाल सेक्टर F3 च अल्हम्दुलिल्लाह रोड ना काम शुरू हो गया। जैसा कि वीडियो तुसा तक कि मेरी वीडियो पसंद आई है, अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने भैन भरावां तो अपने दोस्तों। अगर अज तक मेरे चैनल की सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल की भी लाजमी सब्सक्राइब कर छोड़ो। तो जिन्होंने भैन भरावां ऑलरेडी मेरे चैनल की सब्सक्राइब किए उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत जल्द नई वीडियो लैके इंशाल्लाह सारे भैन भरावां की खिदमत में हाज़िर हो। तब तक इजाज़त दो, अपनी दुआओं याद रखे, अल्लाह सोने वाला है।